नमस्कार, आदाब, जय भीम, सत श्री अकाल। मैं हूँ माजिद सिद्दीकी और आप देख रहे हैं फोकस हिंदुस्तान न्यूज़ चैनल। आज की ख़ास खबरें सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। फिर आऊँगा एक ताज़ा खबर को लेकर माजिद सिद्दीकी। जम्मू कश्मीर में विधानसभा चुनाव के आखिरी चरण में 40 सीटों पर मतदान जारी। दोपहर 1 बजे तक 44.08% हुआ मतदान। जम्मू कश्मीर में चुनाव को लेकर राहुल गांधी की बड़ी अपील, कहा बड़ी संख्या में अपने घरों से बाहर निकलकर इंडिया को करे वोट। राहुल गांधी की हरियाणा विजय संकल्प यात्रा का दूसरा दिन, बहादुरगढ़ से शुरू हुई यात्रा। सोनीपत के 5 हलकों को कवर करते हुए गोहाना पहुंचेगी यात्रा। हरियाणा चुनाव में कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की पहली रैली, हुड्डा उदयभान भी रहेंगे मौजूद। हिरासत में लिए गए पर्यावरण कार्यकर्ता सोनम वांगचुक लद्दाख से समर्थकों के साथ पहुंचे थे दिल्ली। लद्दाख को पूर्ण राज्य बनाने की कर रहे हैं मांग। सोनम वांगचुक को हिरासत में लिए जाने पर कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने मोदी सरकार को घेरा, कहा तानाशाही के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई। कांग्रेस नेता पवन खेड़ा ने मोदी सरकार पर बोला करारा हमला, कहा बीजेपी ने राजघाट पर ताले लगा दिए हैं, अब लोग अपनी बात भी नहीं रख सकते। बुलडोजर एक्शन पर सुप्रीम कोर्ट की रोक जारी, कहा अवमानना करने वालों से वसूलेंगे मुआवजा। भारत धर्मनिरपेक्ष, हमारी गाइडलाइन सबके लिए होगी। महाराष्ट्र में कांग्रेस का लापता लेडीज कैंपेन, महिला सुरक्षा के मुद्दे पर बीजेपी को घेरा। देवेंद्र फडणवीस से की इस्तीफे की मांग। पश्चिम बंगाल में फिर हड़ताल पर उतरे जूनियर डॉक्टर, कहा सुरक्षा की मांग पर ममता सरकार का रवैया पॉजिटिव नहीं, हम पर अब भी हमले जारी। लेबनान में 18 साल बाद घुसी इजरायली सेना, ग्राउंड ऑपरेशन शुरू। हिजबुल्लाह के ठिकानों को बनाया निशाना, अमेरिका ने ईरान को दी चेतावनी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इजरायली पीएम बेंजामिन नेतन्याहू से फोन पर की बात, कहा भारत शांति और स्थिरता के लिए प्रतिबद्ध, दुनिया में देशद्रोह के लिए नहीं है कोई जगह। पाकिस्तान ने भारतीय सिखों को लेकर लिया बड़ा फैसला, कहा भारतीय सिख रुपए नहीं अमेरिकी डॉलर लाए। भारतीयों से हो रही इंडियन करेंसी बदलने पर धोखाधड़ी, नवंबर में पाकिस्तान जाएंगे हजारों सिख श्रद्धालु। अमेरिका में शेख हसीना की सरकार गिराने के सवाल पर बांग्लादेश की नई सरकार के सलाहकार ने साधी चुप्पी, कहा इस पर नहीं करेंगे कोई टिप्पणी, क्योंकि हम नहीं चाहते कि युवा पीढ़ी के बलिदान को आंका जाए कमतर। जापान में बड़ी राजनीतिक हलचल, पीएम फूमियो किशिदा ने कैबिनेट के साथ दिया इस्तीफा। घोटालों के आरोपों के बाद किशिदा ने छोड़ा पद। जापान की संसद ने शिगेरू किशिदा को चुना देश का नया प्रधानमंत्री। महीने की शुरुआत में लगा महंगाई का झटका, कमर्शियल एलपीजी सिलेंडर की कीमतों में हुई 48 रुपए की बढ़ोतरी, जबकि 5 किलो के फ्री ट्रेड एलपीजी सिलेंडरों की कीमतों में हुई 12 रुपए की बढ़ोतरी। इस महीने 15 दिन बंद रहेंगे बैंक। अक्टूबर में 4 रविवार और 2 शनिवार के अलावा अलग अलग जगहों पर 9 दिन नहीं होगा कामकाज। भारत ने बांग्लादेश को दूसरे टेस्ट में 7 विकेट से दी मात। कानपुर टेस्ट के आखिरी दिन भारत को मिला था 95 रन का टारगेट। दूसरी पारी में यशस्वी जायसवाल सबसे ज्यादा 51 रन बनाने वाले खिलाड़ी बने। अब ठीक है सुपरस्टार रजनीकांत की तबीयत, पत्नी लता ने बताया हाल, कहा पहले से बेहतर है रजनीकांत। सोमवार देर रात अभिनेता को गंभीर पेट दर्द की शिकायत के बाद अस्पताल में कराया गया था भर्ती। पारिवारिक कलह के बीच मामा गोविंदा से अस्पताल मिलने पहुंची कश्मीरा, दीपक सावंत भी आए नजर। बॉलीवुड अभिनेता राजनेता गोविंदा को सुबह गलती से लगी पैर में गोली। शिवसेना यूबीटी प्रमुख उद्धव ठाकरे ने बीजेपी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। उन्होंने दावा किया कि जब शिवाजी महाराज की मूर्ति ढहने पर विवाद चल रहा था, तब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने बंद कमरे में पार्टी नेताओं की बैठक ली थी। इस दौरान उन्होंने अपने नेताओं को विपक्षी दलों में सेंध लगाने के निर्देश दिए थे। ठाकरे ने कहा कि शाह ने खासकर शरद पवार की एनसीपी और मेरी पार्टी को राजनीतिक रूप से रोकने के निर्देश दिए थे। उनके इस बयान ने सियासी गलियारों में सुगबुगाहट तेज कर दी है। देखा जाए तो बीजेपी पर यह आरोप कोई नए नहीं है।
लेकिन ठाकरे यही नहीं रुके, उन्होंने आरएसएस चीफ मोहन भागवत को भी घेर लिया। उद्धव ने आरएसएस चीफ से पूछा कि मोहन भागवत जी, क्या आप भाजपा के हिंदुत्व से सहमत हैं, जिसमें अन्य दलों को तोड़ना और विपक्षी नेताओं को अपने पाले में लाना शामिल है? इस भाजपा में गुंडे आ रहे हैं, भ्रष्ट लोग आ रहे हैं, क्या आप इससे सहमत हैं? अमित शाह मुझे और शरद पवार को खत्म करने आ रहे हैं, क्या आप हमें खत्म होने देंगे? ये सवाल भी कोई नए नहीं है, क्योंकि हाल ही में दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने भी यही सवाल पूछे थे। उन्होंने भागवत को चिट्ठी भी लिखी थी। हालांकि केजरीवाल के सवालों का जवाब तो अब तक नहीं आया। ऐसे में इस बार भी जवाब आएगा कि नहीं, इस पर सवाल उठ रहे हैं। लेकिन बार बार विपक्ष की तरफ से उठते ये सवाल संघ पर दबाव जरूर डालते दिखाई दे रहे हैं। 1 अक्टूबर को अभिनेता गोविंदा अपनी ही लाइसेंसी रिवॉल्वर से गलती से गोली चलने के कारण घायल हो गए। ये हादसा सुबह 4:45 पर हुआ। गोली उनके पैर पर लगी। गोली की आवाज सुनकर घर पर मौजूद लोग उनके पास पहुंचे और तुरंत उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां पर उनके पैर से गोली निकाली गई और अब वो खतरे से बाहर है। गोविंदा जुहू के क्रिटिकल केयर अस्पताल में है। अब खुद गोविंदा ने अपनी सेहत के बारे में जानकारी दी है। उन्होंने कहा कि मुझे जो गोली लगी थी, आप सब और गुरु की कृपा से वो निकाल दी गई है। मैं डॉक्टर्स का धन्यवाद करता हूँ। आप सभी की प्रार्थना के लिए भी धन्यवाद। गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का, आदरणीय डॉक्टर अग्रवाल जी का, और आप सब लोगों की प्रार्थनाएं जो है, आप लोग का धन्यवाद। अब जानिए गोविंदा को ये गोली आखिर कैसे लगी। बताया जा रहा है कि गोविंदा को कोलकाता जाना था, इसीलिए सुबह जल्दी उठकर वो पिस्तौल लेकर जिम गए। जिम करने के बाद वो वापस घर आए। घर आने के बाद जब वो अलमारी में पिस्तौल वापस रख रहे थे, उससे पहले चेक करते समय पिस्तौल गलती से चल गई और हाथ से छूट गई। पिस्तौल से निकली गोली उनके बाएं पैर पर जाके लगी, जिसके बाद उन्हें इलाज के लिए अस्पताल ले जाया गया। पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि अभिनेता तड़के करीब 4:45 पर अपने जुहू स्थित आवास से निकलने वाले थे, तभी रिवॉल्वर से गलती से गोली चल गई, जो उनके सीधे पैर पर लगी। अभिनेता ने कोई शिकायत दर्ज नहीं कराई। अभिनेता के प्रबंधक ने कहा कि हमें कोलकाता के लिए कार्यक्रम के लिए सुबह 6 बजे उड़ान भरनी थी और मैं हवाई अड्डा पहुंच गया था। गोविंदा जी अपने घर से हवाई अड्डे के लिए निकलने ही वाले थे, तभी ये दुर्घटना हो गई। ईश्वर की कृपा रही कि गोविंदा जी को सिर्फ पैर में चोट लगी और कोई गंभीर स्थिति नहीं है। पुलिस के मुताबिक ये फायरिंग की घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस तुरंत मौके पर पहुंची। पुलिस ने गोविंदा की बंदूक को अपने कब्जे में ले लिया है और मामले की जांच कर रही है। शुरुआती रिपोर्ट में बताया गया कि गोविंदा का खून बहुत बह चुका था, इसके चलते उन्हें खून की कमी हुई। गोविंदा के साथ हुई घटना की जानकारी सामने आते ही उनके फैंस भी काफी परेशान हैं। लोग उनकी सलामती के लिए दुआ और प्रार्थना कर रहे हैं। महाराष्ट्र में इस वक्त सियासी पारा हाई है। चुनाव से पहले राज्य में सभी दल तैयारियों में लग गए हैं। ऐसे में चुनाव से पहले राज्य की एकनाथ शिंदे सरकार ने बड़ा दांव चला है। शिंदे सरकार ने गाय को राजमाता का दर्जा दिया है। इसके साथ ही महाराष्ट्र गाय को राजमाता घोषित करने वाला दूसरा राज्य बन गया है। इससे पहले उत्तराखंड सरकार ने ये फैसला लिया था। दरअसल कैबिनेट बैठक में सरकार ने ये फैसला लिया है। चुनाव से पहले शिंदे सरकार का ये बड़ा निर्णय माना जा रहा है। माना जा रहा है कि इस दाव के जरिए शिंदे सरकार हिंदुत्व की पिच पर चुनाव में उतरने जा रही है। इसके साथ ही आदेश में कहा गया है कि गाय को भारतीय संस्कृति में वैदिक काल से महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त है। गाय का महत्व न सिर्फ धार्मिक है, बल्कि चिकित्सा और कृषि में भी गाय के कई फायदे देखने को मिलते हैं। कैबिनेट की बैठक में देसी गायों के लिए 50 रुपए प्रतिदिन की सब्सिडी योजना लागू करने का फैसला लिया गया। गौशालाएं अपनी कम आय के चलते ये खर्च नहीं उठा सकती हैं, इसलिए ये फैसला लिया गया है। अब उनका ये दाव कितना काम करेगा, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन गाय को राज्य माता का दर्जा देना ही काफी नहीं है। उनके लिए ये दाव बड़ी चुनौती साबित होने वाला है, क्योंकि रोजाना कई आवारा पशु सड़कों पर घूमते रहते हैं, जिसकी वजह से कई हादसे होते रहते हैं। ऐसे में सवाल ये उठता है कि आवारा पशु की जिम्मेदारी किसकी है और पशुओं की वजह से होने वाली घटनाओं के लिए जिम्मेदार कौन है।
यूपी के अयोध्या में नाबालिग दलित युवती के साथ गैंगरेप मामले में एक बड़ी अपडेट सामने आई। दरअसल सपा नेता मोईद खान का एनडीए पीड़ित के सैंपल से मैच नहीं हुआ है, जबकि मोईद खान के नौकर राजू खान का डीएनए सैंपल पीड़िता के सैंपल से पूरी तरह मेल खा गया। हालांकि इससे मोईद खान की दिक्कतें कम नहीं होने वाली, क्योंकि राजू के सैंपल मैच होने से भी गैंगरेप की पुष्टि हुई है। आमतौर पर सामूहिक दुष्कर्म के मामले में किसी एक आरोपी के साथ रिपोर्ट मैच हो जाने से अपराध की पुष्टि होती है। मेडिकल साइंस से जुड़े विशेषज्ञों के अनुसार यदि एक आरोपी 70 वर्ष का है और दूसरा 25 वर्ष का, तो युवा आरोपित के डीएनए मैच होने की संभावना अधिक होती है। वहीं आपको बताते चले, हाईकोर्ट की लखनऊ पीठ में न्यायमूर्ति पंकज भाटिया की अदालत में सोमवार को सामूहिक दुष्कर्म के मामले की सुनवाई हुई। आरोपी सपा नेता और उनके नौकर की डीएनए रिपोर्ट पेश की गई। अदालत ने पिछली सुनवाई के दौरान 21 सितंबर को फॉरेंसिक लैब के निदेशक को 1 हफ्ते के अंदर रिपोर्ट पेश करने का आदेश दिया था। अपर महाधिवक्ता विनोद शाही ने बताया कि मुख्य आरोपी के नौकर से डीएनए रिपोर्ट मैच होने से अपराध की पुष्टि होती है। उन्होंने कहा कि पीड़िता ने आरोप लगाया था कि सपा नेता ने पीड़िता के साथ रेप किया और उसके नौकर से घटना का वीडियो बनवाया था। वीडियो को सार्वजनिक करने की धमकी देकर पीड़िता के साथ कई बार गैंग रेप किया गया। आपको बताते चले, पुलिस ने मोईद खान और राजू के खिलाफ गैंग रेप और पॉक्सो एक्ट के तहत केस दर्ज किया है। पीड़िता के बयान के आधार पर दोनों आरोपितों पर मामला दर्ज कर गिरफ्तारी कर ली गई। इसके बाद भदरसा स्थित मोईद खान की बेकरी पर बुलडोजर भी चलवाया गया था। वहीं रेप के बाद पीड़िता के गर्भवती होने की खबर आई थी। ऐसे में एनडीए सैंपल एक ही आरोपी से मैच कर सकता है, जिसके बाद राजू के सैंपल के मैच करने से पीड़िता के बयान की पुष्टि होने से सपा नेता की दिक्कतें बढ़ेंगी। वहीं सरकारी पक्ष इस रिपोर्ट से और मजबूत हुआ है। बीते दिनों हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में हुए मस्जिद विवाद की आग अभी तक कम नहीं हो पाई थी कि अब एक बार फिर हिमाचल में एक नया विवाद शुरू हो गया है। दरअसल अब कुल्लू में भी एक मस्जिद को गिराने की मांग उठ गई है। हिंदुवादी संगठनों ने कुल्लू में एक मस्जिद को अवैध बताते हुए उसे ध्वस्त करने की मांग उठाई है। इसी कड़ी में सोमवार को हिंदुवादी संगठनों ने मस्जिद तक एक जुलूस निकाला और मस्जिद के सामने हनुमान चालीसा का पाठ भी करने लगे। वहीं जब पुलिस मौके पर पहुंची और ये सब बंद कराने की कोशिश की, तो इस दौरान प्रदर्शनकारियों की पुलिस के साथ झड़प भी हो गई। वहीं इसी बीच एक मुस्लिम संगठन ने कहा कि राज्य में कोई भी मस्जिद अवैध नहीं है, बल्कि नक्शे को मंजूरी देने में देरी की वजह से ये समस्याएं हो रही हैं। वहीं इसी के साथ जानकारी के मुताबिक हिंदू धर्म जागरण के द्वारा ये विरोध प्रदर्शन किया गया था, जिसमें हजारों लोग शामिल हुए थे। हिंदू धर्म जागरण के द्वारा हनुमान मंदिर से अखाड़ा बाजार स्थित जामा मस्जिद तक ये जुलूस निकाला गया। इस दौरान बड़ी संख्या में महिलाएं भी मौजूद रहीं। इस दौरान प्रदर्शनकारी अपने हाथों में भगवा झंडा और पोस्टर बैनर लिए रहे। हालांकि इससे पहले 29 सितंबर को कुल्लू जिला अथॉरिटी कह चुका है कि अखाड़ा बाजार में मस्जिद अवैध नहीं है। उन्होंने कहा था कि सरकारी रिकॉर्ड में मस्जिद के क्षेत्र और इसके द्वारा कवर किए गए वास्तविक क्षेत्र के बीच कुछ अंतर था। इसके साथ ही अथॉरिटी ने कहा था कि नियमितीकरण का मामला शहर और देश नियोजन विभाग के पास लंबित है। मस्जिद का कुल क्षेत्रफल 980 वर्ग मीटर है और लगभग 150 वर्ग मीटर का विचलन पाया गया है। वहीं दूसरी ओर मुस्लिम कल्याण समिति मंडी के अध्यक्ष नहीम अहमद ने सोमवार को मीडिया से बातचीत में कहा कि हिमाचल प्रदेश में कोई भी मस्जिद अवैध नहीं है, लेकिन मैप को मंजूरी मिलने और अन्य संबंधित प्रक्रियाओं में देरी हुई है। अवैध पाए जाने पर हम खुद ही निर्माण हटा देंगे। हालांकि हिमाचल में मस्जिदों को लेकर लगातार बढ़ते ऐसे मामले कहीं न कहीं तमाम तरह के सवाल खड़े कर रहे हैं। ऐसे में इस मामले में आगे क्या होता है, ये देखने वाली बात होगी। माहौल को बनाए रखें, इसके बाद भी हम इसी तरह पहले रहते आए, प्यार से मोहब्बत से वो मिलजुल कर रहे हैं। बस यही अपील है। एसडीएम साहब ने भी क्लियर कर दिया। मैं आपको ये बताऊं कि ये मस्जिद तकरीबन 150 से ज्यादा साल पुरानी मस्जिद है। 32 साल से तो मैं, ये आज की मस्जिद नहीं बनी, 32 साल से तो मैं अपनी खिदमत अंजाम दे रहा हूँ यहाँ पे। जहां तक उसमें इलीगल और अवैध की बात है, ऐसी कोई बात नहीं है। ये जगह सारी बोर्ड की है, मस्जिद की जगह है, मस्जिद अपनी जगह में है। तो उसमें जो भ्रम है जिसने भी फैलाया है वो उनको गलतफहमी की वजह से हुआ है। जो भाई हमारा विरोध कर रहा है, मैं उनसे भी कह रहा हूँ कि वो प्रशासन के साथ आए। मैं झूठा बोल सकता हूँ, लेकिन प्रशासन के पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं इसके अंदर, तो उसमें कोई भ्रम की बात नहीं है। मस्जिद अपनी जगह पर है और गलतफहमी पैदा न करें, अफवाहें न फैलाएं, बल्कि सच्चाई को जाने। ये मस्जिद आज की नहीं है, ये बहुत पुरानी मस्जिद है। जो हमारे यहाँ के बुद्धिजीवी लोग हैं, जो 60-70 साल की उम्र के हो गए, वो सब बता रहे हैं कि हम लोग बचपन में यहाँ खेलते थे, या कुआं था यहाँ पे, मोहल्ले के लोग पानी यहीं से भरते थे। मैंने खुद देखा यहाँ पे मोहल्ले की महिलाएं आती थी, यहाँ पे कपड़े धोती थी, बच्चों को नहलाती थी, सब काम ये उस वक्त तक ये सरकारी पानी की व्यवस्था नहीं थी।
दिल्ली हरियाणा के बॉर्डर पर एक बार फिर आंदोलन छिड़ गया है। इस बार लद्दाख की जनता सड़कों पर उतर आई है। सोशल एक्टिविस्ट सोनम वांगचुक प्रदेश की जनता के साथ लद्दाख को छठी अनुसूची में शामिल करने और राज्य का दर्जा देने की मांग को लेकर दिल्ली चलो पदयात्रा के लिए निकले, लेकिन सिंघू बॉर्डर पर उन्हें रोक दिया गया। दिल्ली पुलिस ने वांगचुक समेत करीब 130 लोगों को हिरासत में ले लिया, जिसके बाद से दिल्ली में BNSS की धारा 163 लागू कर दी गई है, जिसके तहत 5 अक्टूबर तक रैली निकालने या धरना प्रदर्शन पर रोक लगी रहेगी। इसे लेकर मोदी सरकार एक बार फिर विपक्ष के निशाने पर आ गई है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए पीएम मोदी पर करारा हमला बोला। उन्होंने लिखा कि पर्यावरण और संवैधानिक अधिकारों के लिए शांतिपूर्वक मार्च कर रहे सोनम वांगचुक और सैकड़ों लद्दाखियों की हिरासत अस्वीकार्य है। लद्दाख के भविष्य के लिए खड़े होने वाले बुजुर्गों को दिल्ली की सीमा पर क्यों हिरासत में लिया जा रहा है? मोदी जी, किसानों की तरह ये चक्रव्यूह भी टूटेगा और आपका अहंकार भी टूटेगा। आपको लद्दाख की आवाज सुननी होगी। तो वहीं कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने भी इसे कायरतापूर्ण और पूरी तरह से अलोकतांत्रिक प्रकृति की कार्रवाई बताया। उन्होंने कहा कि ये घटना बताती है कि मोदी सरकार की निरंकुश तानाशाही के खिलाफ लड़ाई अभी खत्म नहीं हुई है। वहीं सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने भी कहा कि केंद्र अगर सरहद की आवाज नहीं सुनेगा तो ये उसकी राजनीतिक श्रवणहीनता कहलाएगी। तो वहीं दिल्ली के पूर्व मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने तीखे अंदाज में कहा कि दिल्ली में आने से कभी किसानों को रोकते हैं, कभी लद्दाख के लोगों को रोकते हैं। क्या दिल्ली किसी एक शख्स की बपौती है? यानी लद्दाख के मुद्दे पर अब मोदी सरकार बुरी तरह से घिर गई है। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपकी बॉडी में मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी हो जाए तो आपको क्या क्या प्रॉब्लम हो सकती है। सबसे पहले इंसोमेनिया, नींद ना आना, स्लीपिंग डिसऑर्डर, इंसान सारी रात करवटें बदलता है, नींद नहीं आती, स्ट्रेस लेवल, एंजाइटी बढ़ जाती है इससे, क्योंकि कोर्टिसोल हार्मोन को रोकने में मदद करता है। अगर आपकी बॉडी में मैग्नीशियम नहीं है तो कोर्टिसोल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से स्ट्रेस और एंजाइटी हो जाती है। मूड स्विंग्स, इंसान को पता नहीं चलता उसके मूड स्विंग्स होते हैं, थोड़ी थोड़ी देर में गुस्सा आना, थोड़ी थोड़ी देर में चिड़चिड़ापन होना, क्योंकि ये सेरोटोनिन हार्मोन को बढ़ने में मदद करता है। अगर आपकी बॉडी में लेस मैग्नीशियम इज इक्वल टू लेस सेरोटोनिन, और सेरोटोनिन हैप्पीनेस का हार्मोन है। अलावा इसके ये फटीग को भी कम करता था। अगर आपकी बॉडी में मिनरल डेफिशिएट है, अगर आपकी बॉडी में मैग्नीशियम नहीं है तो आपको थकावट बहुत जल्दी फील होगी, जरा सा काम करती है आपकी बॉडी थक जाएगी। पुअर डाइजेस्टिव सिस्टम, ये डाइजेस्टिव सिस्टम को भी मैनेज करने में बड़ा शानदार रोल प्ले करता है, और अगर इसकी डेफिशिएंसी है तो कॉन्स्टिपेशन, डायरिया जैसी प्रॉब्लम हो जाती है। माइग्रेन, बहुत खतरनाक प्रॉब्लम है माइग्रेन। अगर डेफिशिएट है आपकी बॉडी मैग्नीशियम से तो आपको माइग्रेन की प्रॉब्लम भी हो सकती है। ब्लड प्रेशर, अगर आपकी बॉडी में मैग्नीशियम कम है तो आपको ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम हो सकती है। इरेगुलर हार्टबीट, ये हार्टबीट का बढ़ जाना, कम हो जाना, बढ़ जाना, कम हो जाना, मैग्नीशियम डेफिशिएट होने की निशानी है। ऑस्टियोपोरोसिस, बोन हेल्थ वीक हो जाती है, क्योंकि आपकी बॉडी का 60% जो मैग्नीशियम है वो आपकी बोन्स के अंदर होता है। अगर आप बाहर से मैग्नीशियम नहीं ले रहे हैं तो आपकी बॉडी जो है वो हड्डियों में से लेना शुरू कर देती है, जिसकी वजह से ऑस्टियोपोरोसिस की प्रॉब्लम भी हो सकती है, आपकी हड्डियां कमजोर हो जाती हैं। और मसल क्रैम्पिंग, मसल क्रैम्प, नस पे नस का चढ़ जाना, मसल्स पे अकड़ जाना, बिल्कुल चलना मुश्किल हो जाता है। तो मसल क्रैम्पिंग भी तभी होती है जब आपकी बॉडी में मैग्नीशियम की डेफिशिएंसी हो। और दोस्त, हमारे यहाँ 90% से ज्यादा लोग मैग्नीशियम डेफिशिएंसी के शिकार हैं। कहां से मिलेगा मैग्नीशियम, कितनी मात्रा में लें, किस क्वालिटी का लें? तो उसका जवाब है वेस्टीज प्राइम CMD। इसके अंदर आपको भरपूर मात्रा में मैग्नीशियम मिलेगा, आपकी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। थैंक यू सो मच। दर्शकों, देख लिया आपने हमारे वीडियो को। हमें खुशी होगी कि आपने हमारे न्यूज़ को लाइक किया और दूसरों को शेयर किया। अगर अभी तक हमारे चैनल फोकस हिंदुस्तान को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। हम हाजिर हैं खबर के लिए।